أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا كالمؤمنين وكرها كالمنافقين ومن أكره بالسيف ويسجد ظلالهم بالغدو البكر والآصال الأشعياء قل يا محمد لقومك من رب السماوات والأرض قل الله إن لم يقولوه لا جواب غيره قل لهم أفتخذتم من دونه أي غيره أولياء أصناما تعبدونها لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا زرا وتركتم مالكهما استفهام توبيخ قل هل يستوي الأعمى والبصير الكافر والمؤمن أم هل تستوي الظلمات والكفر والنور الإيمان لا أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق أي خلق الشركاء بخلق الله تعالى عليهم فاعتقدوا استحقاق عبادتهم بخلقهم استفهام وإنكار أي ليس الأمر كذلك ولا يستحق العبادة إلا الخالق قل الله خالق كل شيء لا شريك له فيه فلا شريك له في العبادة وهو الواحد القهار العباد لغات دیکھیے ظلال یہ ظل کی جمع ہے اس کے معنی سایہ توون یہ مصدر ہے باب نصر سے تا یتو توون تابعدار ہونا فرما بردار ہونا کرہن یہ بھی مصدر ہے باب سمع اسموں سے کری ہے یکرہ کرہن ناپسند کرنا تشابہ الخلق تشابہ فعل ماضی واحد مذکر غائب ہے باب تفاعل سے تشابہ مصدر ہے ایک دوسرے کے مشابہ ہونا القہار یہ مبالغہ کا صیغہ ہے باب فتح یفتح سے غالب ہونا قہر یقہر قہرن کے معنی غالب ہونا قہار بہت زیادہ غلبے والا ہے ترجمہ دیکھیے اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سجدہ کرتی ہیں وہ تمام چیزیں ہیں جو آسمانوں میں ہیں اور زمینوں میں ہیں خوشی کی حالت میں جیسے مومنین یا ناخوشی کی حالت میں جیسے منافقین اور جن کو مجبور کیا گیا ہو تلوار کے ذریعے اور ان کے سائے بھی سجدہ کرتے ہیں بوقت صبح اور بوقت شام یعنی علی الدوام اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی قوم سے کہہ دیجیے پوچھئے کہ آسمان و زمین کا پروردگار کون ہے آپ ہی جواب میں کہہ دیجئے کہ اللہ ہے اگر وہ جواب نہ دیں کیونکہ اس کے علاوہ کوئی جواب نہیں ہے آپ ان سے پوچھئے کہ کیا تم لوگوں نے اللہ کے علاوہ کو اپنا حمایتی اور مددگار بنا لیا ہے یعنی بتوں کو کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو جو اپنے ذات کے لیے بھی نہ نفع کے مالک ہیں اور نہ نقصان کے اور جو ان دونوں کا مالک ہے ان کو تم نے چھوڑ دیا ہے یہ استفہام توبیخ کے لیے ہے آپ ان سے پوچھئے کیا اندھا اور بینا برابر ہو سکتا ہے یعنی کافر اور مومن برابر ہو سکتے ہیں کیا تاریکی یعنی کفر اور نور یعنی ایمان دونوں برابر ہو سکتے ہیں جواب ہے لا برابر نہیں ہو سکتے کیا ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے واسطے ایسے شرکا تجویز کیے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے پیدا کرنے کی طرح کچھ پیدا کیا ہے تو اس کی وجہ سے تخلیق متشابہ ہو گئی ایک دوسرے کے یعنی شرکا کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے ساتھ مشتبہ ہو گئی ہے جس کی وجہ سے وہ اس کو معبود سمجھنے لگے ہیں ان پر مشتبہ ہو گئی ہے اس وجہ سے ان کے اس تخلیق کی وجہ سے ان کی عبادت کے استحقاق کے لیے معتقد ہو گئے ہیں یہ استفہام انکار کے لیے ہے یعنی معاملہ ایسا نہیں ہے اور عبادت کا مستحق نہیں ہو سکتا مگر وہی جو خالق ہو آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی تمام چیزوں کا خالق ہے تخلیق میں اس کا کوئی شریک نہیں
लिहाजा इबादत में उसका भी उसका कोई शरीक नहीं। वही यकता है और अपने तमाम मखलूक पर, तमाम बंदों पर गालिब है। माँ कबल की आयत में फरमाया गया वमा दुआउल काफिरीन इल्ला फी ज़लाल, के काफिरों का बुतों की इबादत करना बिल्कुल जलालत और गुमराही है और बेकार है। या मतलब यह है कि काफिरों का बुतों से दुआएं करना बिल्कुल बेकार और जहालत महज है, क्योंकि बुत आजिज, बेबस, जामिद महज और लाशऊर हैं। लिहाजा इस आयत करीमा में जो माकबल में बयान की गई है, बुतों की हकारत बयान की गई। उसके बाद आगे की आयत में अल्लाह ताला की अजमत और किबरियाई का बयान है, इस तरह कि तमाम मखलूक उसी की ताबेदार हैं और उसी के सामने सर बसजूद हैं। जैसा कि फरमाया जा रहा है वलिल्लाहि मा फिस समावाति वलिल्लाहि यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्दि तौअन कल मुमिनीना वकरहन कल मुनाफिकीना वमन उकरह बिस्सैफ। और अल्लाह ही को सजदा करती हैं वो तमाम चीज़ें जो ज़मीन और आसमान में हैं, खुशी खुशी जैसे मोमिनीन, और ना खुशी जैसे मुनाफिकीन, और वो लोग के जिनको तलवार के जरिए सजदे पर मजबूर किया गया हो। यहां पर मन फिस समावात से मुराद मलाइका हैं, कि वो आसमानी मखलूक हैं जिनका सजदा तौअन तौअन ही होता है। और मन फिल अर्ज से मुराद तमाम जिन्न इंस हैं, कि इनका बाज का सजदा तो तौअन होता है और बाज का कभी करहन होता है। और तौअन और करहन यहां पर हाल होने की वजह से मंसूब है, इसका ताल्लुक सिर्फ मन फिल अर्ज से है, क्योंकि मन फिस समावात के मिसदाक तो मलाइका हैं, उनका सजदा तो खुशी से ही होता है। तौअन और करहन की तकदीर इबारत है ताईन मुकरहीन। सजदा का हकीकी माना है वजुल जबहते अलल अर्द बिल फेल, और मजाजी माना है अल खुजू वल इनकियाद। तो अगर यहां पर सजदा का हकीकी माना मुराद होगा तो करहन का ताल्लुक मुनाफिकीन से होगा, क्योंकि उन्हीं का सजदा अदम रजा वाला होता है। इसी तरह उन लोगों से भी इसका ताल्लुक होगा जिनको तलवार वगैरह के जरिए धमकी देकर सजदे पर मजबूर किया हो। जाहिर बात है कि वो मजबूरी वाला सजदा करहन ही होगा, तौअन का उसमें कोई सवाल ही नहीं है, जिसको मुफस्सिर अल्लाम ने वमन उकरह बिस्सैफ से ताबीर फरमाया है। लेकिन आम कुफार से करहन का ताल्लुक नहीं हो सकता, क्योंकि उनकी जानिब से सजदा ही नहीं होता है। तो जब सजदा का उनकी तरफ से तसव्वुर ही नहीं, तो तौअन या करहन का क्या सवाल पैदा होता है। अलबत्ता अगर यहां पर सजदा का माने मजाजी मुराद लिया जाए, यानी अलखुजू वल इनकियाद, ये अगर मुराद लिया जाए तो तमाम मखलूकात को ये शामिल होगा, क्योंकि खुशू व इनकियाद तमाम मखलूकात से मुताल्लिक है। सब अल्लाह तबारक के हुक्म के ताबे हैं, उसकी बजा आवरी में लगे हुए हैं, खा तौअन हो या करहन। जैसा कि अल्लाह तबारक ने दूसरी जगह फरमाया इन कुल मन फिस समावाति वल अर्द इल्ला आतिर रहमान अबदा। और इस सूरत में मन से मुराद समावात वल अर्द और उसमें रहने वाली तमाम मखलूकात हैं, के सब अल्लाह तबारक के हुक्म के ताबे हैं, उसकी बजा आवरी में मसरूफ हैं। इस सूरत में मन का इतलाक ज़वी उकूल गैर ज़वी उकूल दोनों पर होगा, दोनों मुराद होंगे उससे, क्योंकि सब मखलूकात हैं। लेकिन
ज़वील उकूल का सेगा यानी मन जो ज़वील उकूल के लिए ही इस्तेमाल हो ज़वील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है, इसको गैर ज़वील उकूल पर गलबा देते हुए ज़वील उकूल का सेगा दोनों के वास्ते इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि ज़वील उकूल में शराफत है। बवजह शराफत उकूल को गैर ज़वील उकूल पर गलबा देते हुए मन का सेगा जो ज़वील उकूल के लिए है इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि सुजूद हकीकी के ज़वील उकूल ही मुकल्लफ हैं, लिहाजा इनके अंदर इस एतबार से शराफत आ गई। आगे फरमाया गया वयसजुदु ज़िलालुहुम बिलगुदूवि वलबुक्रि वल आसाल अल अशाया, और उनके साये भी सुबह शाम सजदा करते हैं। इसका अर्थ माँ कबल पर है यानी मनफी समावात पर। यहां पर भी अगर सजदा से हकीकी सजदा मुराद लिया जाए तो मतलब यह होगा कि सजदा करने वाले के साये भी सजदा करने वालों के ताबे होकर के हकीकतन सजदा करते हैं। जिस तरीके से सजदा करने वाला हकीकतन सजदा करता होता है, उसके साये भी हकीकतन सजदा करते होते हैं। अगर सजदा करने वाला अल्लाह के लिए सजदा करता है तो साये का सजदा भी अल्लाह ही के लिए होता है, लेकिन अगर सजदा करने वाला काफिर है और बुत को सजदा करता होता है तो उसका साया भी उसके ताबे होकर के सजदे में होता है, लेकिन अल्लाह के वास्ते उसका सजदा होता है। तो सजदा साया वाला का सजदा बुत के वास्ते और उसके साया का सजदा अल्लाह के वास्ते होता है। अगर सजदा से सजदा मजाजी मुराद लिया जाए तो इस सूरत में खुशू इनकियाद का माना होगा, मतलब यह होगा कि उनका साया भी अल्लाह के हुक्म के ताबे होता है। अब ताबे होने से मुराद अल्लाह के तसर्रुफ के ताबे, चुनांचे अल्लाह तआला उसको जब घटाना चाहता है वो घट जाता है, छोटा हो जाता है, जैसा कि बवक्त इस्तिवाए शम्स बहुत छोटा साया होता है, और अगर बड़ा करना चाहता है तो साया बड़ा हो जाता है, जैसे तुलुए शम्स के बाद और गुरूब शम्स से पहले के औकात में बड़े बड़े साये होते हैं। और सुजूद जिलाल सब के सब तौअन ही होते हैं, वहां पर करहन का तसव्वुर नहीं है, क्योंकि अदम रजा पर उभारने वाली चीज वो नफ्स है। तो सुजूद को ना चाहने वाला भी नफ्स ही हुआ, और जिलाल तो को तो नफ्स होता नहीं है, नफ्स से जिलाल खाली है, लिहाजा करहन का ताल्लुक जिलाल से न होगा, तौअन ही होगा। और अलगदात अलगदू गदात की जमा है, और बेमान अलबुक्र बुक्र यानी वक्त सुबह अव्वल नहार, और अलबुक्र बुकरतुन की जमा है, और बिलगदू में जो बा है ये फी के माने में है, और अल आसाल असील की जमा है, बमाना बवक्त शाम, जिसकी तफसीर करते हुए मुफस्सिर अल्लाम ने फरमाया अल अशाया, ये अल अशाया अशियतुन की जमा है जो कि बैन ज़वाल वल गुरूब के वक्त पर बोला जाता है, लेकिन मशहूर यह है कि अल असील असर से गुरूब तक के वक्त को कहते हैं। अल गुदू व आसाल से मुराद खास ये दोनों वक्त नहीं है बल्कि दवाम मुराद है, क्योंकि सजदा खा हकीकी माने में हो या मजाजी माने में हो, इन दोनों वक्त के साथ खास होने का कोई माना और मतलब नहीं समझ में आता, क्योंकि इस दोनों किनारे की कोई खसूसियत नहीं है, लिहाजा दोनों किनारे यानी गुदू और आसाल यानी सुबह शाम को जिक्र करके उन दोनों के दरमियान का जो पूरा वक्त होता है वो भी मुराद लिया गया है, यानी सारा वक्त पूरे वक्त में अलग दवाम ये उनके सब सजदे में लगे हुए होते हैं। आगे फरमाया गया कुल या मोहम्मद लिकौमे का मर रब्बुस समावात वल अर्द कुल इल्ला इल्लम यकूलू हो ला जवाब गैरू, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी कौम से पूछिए कि आसमान और जमीन का रब कौन है, अगर वो लोग जवाब न दें तो आप ही जवाब दे दीजिए कि अल्लाह है, क्योंकि इसके अलावा कोई जवाब नहीं है। ये
जुमला माकबल पर मुरतब है। माकबल में तौहीद की हक्कानियत और शिर्क का बुतलान वाज़े किया गया था, अब बतौर इत्मामे हुज्जत उनसे सवालात का हुक्म दिया जा रहा है कि ऐ नबी, आप उन मुशरिकों से जो गैरुल्लाह की इबादत करते हैं पूछिए कि आसमान और जमीन का रब कौन है, उनका खालिक कौन है जो उनको कायम रखने वाला है और उनके वजूद को थामने वाला है। चूंकि जवाब तय है कि वो अल्लाह ही है, इसलिए अगर वो जवाब देने से बवजह एनाद हिचकिचाहट महसूस करें तो आप उनके जवाब का इंतजार न करें, खुद ही जवाब दे दें कि अल्लाह ही है, क्योंकि वो लोग खुद भी खुदा के खालिक व मालिक और मुदब्बिर होने के मुनकिर नहीं हैं। इसलिए जवाब इसके सिवा कुछ नहीं होगा कि वो अल्लाह ही है, वो भी जवाब देंगे तो यही देंगे। आगे फरमाया गया, कुल लहुम अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही ऐ गैर ही औलिया असनामन ताबुदूनहा ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अ वला ज़र्रन व तरक्तुम मालिकहुमा इस्तिफ़हाम व तौबीखिन। आप उन मुशरिकीन से पूछिए कि क्या तुम लोगों ने अल्लाह के अलावा उन बुतों को अपना कारसाज बना रखा है जिनकी तुम लोग इबादत करते हो, जो खुद अपने लिए नफा और नुकसान के मालिक नहीं है, और तुमने नफा नुकसान के मालिक को जो कि अल्लाह है उसको छोड़ रखा है। यहां पर इस्तिफाम बराए तौबीख है, मतलब यह है कि तुम लोगों ने यह इकरार कर लिया है कि अल्लाह ही आसमान और जमीन का रब है, तो तुम्हारे लिए कभी यह मुनासिब नहीं था कि अल्लाह को छोड़कर बुतों की इबादत करने लगो, जो न तो तुमको तुम्हारे लिए नफा का मालिक है और न ही नुकसान का। यहां पर मर रब्बुस समावात में जो इस्तेफाम है वो तकरीर के लिए है, और दूसरा इस्तेफाम जो अफत तखस्तुम में है वो तौबीख के लिए है। आगे फरमाया गया, कुल हल यस्तवी अमा वल बसीर अलमोमिन वल काफिर अम हल तस्तवी जुलुमातु अल कुफ्र वन नूर अल ईमान ला। आप उनसे पूछिए क्या नाबीना और बीना यानी काफिर और मोमिन बराबर हो सकते हैं, क्या तारीकी यानी कुफ्र और रोशनी क्या तारीकी यानी कुफ्र और रोशनी यानी ईमान बराबर हो सकते हैं? जवाब जाहिर है ला नहीं। यहां पर उन पर रद्द करने में तरक्की है, अला सबीली तरक्की रद्द किया जा रहा है। आमा और बसीर की तफसीर काफिर और मोमिन से करके इस बात की तरफ इशारा फरमाया कि यहां पर आमा से मुराद दिल का अंधा होना और बसीर से मुराद दिल की बसारत है, और यहां पर जुलमात से मुराद कुफ्र है। और जुलमात जमा का सेगा इसलिए लाया गया है कि कुफ्र के अनवा मुतअद्दद हैं, बरखिलाफ ईमान के कि वो तो एक ही है। इसलिए ईमान को नूर से ताबीर फरमाया जो कि मुफरद लफ्ज है। नीज कुफ्र को जुलमात से इसलिए भी ताबीर किया गया कि उसका अंजाम दारुज जुलमात यानी जहन्नम है, और ईमान को नूर से इसलिए ताबीर फरमाया गया कि वो दारुन नूर यानी जन्नत में पहुंचाने वाला है। और आगे जो फरमाया गया ला, इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि यहां पर इस्तेफाम इनकारी ममान नफी है, यानी दोनों इस्तेफाम में नफी का माना है, यानी न तो मोमिन और काफिर बराबर है क्योंकि मोमिन राह हक को देखता है और काफिर राह हक को नहीं देखता, और न ईमान और कुफ्र बराबर है क्योंकि ईमान निजात का जरिया है और कुफ्र हिलाकत का जरिया है, तो दोनों में बराबरी कैसे हो सकती है? आगे फरमाया गया, अम जालुलिल्लाह शुरका खलकु का खलक ही फतशाबह अलखल्क ऐ खल्क शुरकाए बिखल्किल्लाह अलैहिम फातकदु इस्तेहकाक इबादतहिम बिखल्किहिम इस्तेफाम व इनकार ऐ लैस अल-अम्रु कज़ालिका वला यस्तहिक़ु अल-इबादत इल्ला अल-खालिक। क्या उन लोगों ने अल्लाह के लिए जो शुरका तजवीज किए हैं उन शुरका ने भी अल्लाह के पैदा करने की तरह किसी चीज को पैदा किया है, फिर वो पैदाइश उनकी नजर में मुश्तबा हो गई हो? यानी शुरका की तखलीक अल्लाह की तखलीक से के साथ उन पर मुश्तबा हो गई, बस उन लोगों ने
उनकी तख्लीक को देखकर उनकी इबादत के इस्तेहकाक का एतकाद कर लिया। ऐसा नहीं हो सकता, ये इस्तेफाम इनकार के लिए है, यानी मामला ऐसा नहीं है। इबादत का मुस्तहिक तो सिर्फ अल्लाह है। मतलब यह है कि क्या उन बुतों ने भी कोई चीज अल्लाह की तरह पैदा किया है जिसकी वजह से तुम पर अल्लाह की मखलूक और इन गैरुल्लाह की मखलूक मुश्तबा हो गई, उनकी खालियत को खालकियत को तुम समझने लगे, इसलिए तुमने उनको अल्लाह का शरीक समझ लिया, उनको खालिक समझकर। ये तो बिल्कुल मुनासिब नहीं है। हाँ, अगर इस तरह की बात होती तो एक हद तक तुम माजूर समझे जाते कि चलो एक दर्जे में खालिक वो भी है तो इबादत का मुस्तहिक वो भी हो सकता है, लेकिन जब ऐसी बात नहीं है और यकीनन नहीं है तो फिर क्यों शिर्क में मुबतला हो गए हो और गैर खालिक को इबादत का क्यों मुस्तहक समझने लगे हो? ये तो सरासर हिमाकत और जहालत है। आगे फरमाया गया, कुलिल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन ला शरीक लहु फीह फला शरीक लहु फिल इबादति वहुवल वाहिदुल कहारु लिइबादिही। आप फरमा दीजिए कि अल्लाह ही हर चीज का खालिक है, तखलीक में उसका कोई शरीक नहीं, इसलिए इबादत में भी उसका कोई शरीक नहीं, वही यकता है और अपने बंदों पर गालिब है। यानी जब अल्लाह का कोई खालकियत में शरीक नहीं तो इस्तेहकाक इबादत में कैसे शरीक हो सकता है? वही अकेला माबूद बरहक है, अपने तमाम बंदों पर बल्कि तमाम मखलूकात पर गालिब है और दीगर तमाम चीजें मगलूब हैं और मगलूब माबूद नहीं हो सकता। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।